आज से तुम काशी के शक्तिपीठ के रक्षक हो। इस शक्तिपीठ की रक्षा का संपूर्ण दायित्व तुम्हारा है। इस महाद्वीप पे जहां जहां शक्तिपीठ की स्थापना होगी, वहां मेरा एक भैरव रक्षक के रूप में विद्यमान रहेगा। ये आदि शक्ति और शिव की संपूर्णता का चिन्ह होगा। मैं आपको बताना चाहूंगी कि बटुक भैरव के माँ अंबा भवानी के मुख्य द्वार पर बटुक भैरव का विराजमान होना कारण क्या है और ये क्यों विराजमान होते हैं माता रानी के मुख्य द्वार पर। तो माँ भगवती गुफा पे विराजमान है, बटुक भैरव उनके रक्षक बन के विराजमान होते हैं और ये भगवान शिव का ही स्वरूप है। जब जब माता रानी अंदर विराजमान होती है, चाहे मंदिर हो चाहे गुफा हो, मुख्य द्वार पर भगवान शिव किसी न किसी रूप में विराजमान होते हैं। और बटुक भैरव महाराज जो हैं, वे शत्रुओं को परास्त करके विजय प्राप्ति दिलाने वाले महाराज हैं। बटुक भैरव महाराज का कार्य क्षेत्र है कि शत्रुओं को परास्त करके और उनके भक्त जनों को विजय दिलाने वाले हैं। इनके आगे अगर जो भी माता रानी को क्षति पहुंचाने की कोशिश करता है, उनके जीवन में तो क्षति पहुंचा ही नहीं सकता, लेकिन छल कपट के द्वारा उनको आहत पहुंचाता है, तो उनको सटीक निर्णय और उनका दंड भोगने के लिए और उनको दंडित करने के लिए बटुक भैरव उचित न्याय करते हैं। वो तो इतने खतरनाक देवता हैं आप कि ब्रह्मा जी के शीश को तक उन्होंने काट लिया है, तो फिर मनुष्य तो छोटी सी बात है। जो मनुष्य देवी देवताओं पर अपनी क्रूरता प्रकट करता है, उनका हिसाब भगवान शिव बाबा महाकाल के स्वरूप में, बटुक भैरव महाराज के स्वरूप में वे निर्णय देते हैं और उनके निर्णय के आगे फिर किसी की नहीं चलती है, किसी देवी देवताओं की नहीं चलती है। भैरव जी की अगर क्रूर दृष्टि पड़ गई दुष्टों के ऊपर, तो तीनों लोगों 14 भवन में कोई बचाने वाला पैदा नहीं होता है। इसीलिए हमें बाबा भोलेनाथ का जो स्वरूप है बटुक भैरव, काल भैरव, रुद्र भैरव, कापाल भैरव, असितांग भैरव, 108 भैरव से जिसको अगर बचना है तो वो ईश्वर की शरण में जाए और ईश्वर से छल कपट ना करे।